छोटे मासूम बच्चे जिनकी किलकारी से घर गूंज उठता है, जिनमें खुद ईश्वर का अंश होता है, एक पाक स्पर्श का एहसास होता है। और जब इन्हीं मासूमों को एक खरोच तक आ जाए तो कलेजा कांप उठता है। मगर एक पिता का ना तो कलेजा कांपा और ना हाथ। ये कहानी है कैलिफोर्निया में रहने वाले उस पिता की जिसने अपने ही बच्चों के छोटे छोटे टुकड़े कर तालाब में फेंक दिए। ये चेहरा एक ऐसे इंसान का है जिसने इंसानियत की सारी हदें पार कर दी। नाम पॉल पेरेज। आरोप खुद के 5 नवजात बच्चों की निर्मम हत्या। इस पिता ने सबसे पहले अपने मासूम बच्चों के सिर पर हथौड़े से जोरदार वार किया। इसके बाद उसने अपनी हैवानियत दिखाते हुए इन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर विनी द पू वाले कंबल में लपेटा, फिर प्लास्टिक की एक परत में और इसके बाद एक मेटल कूलर के अंदर रख दिया ताकि लाश की बदबू ना आ सके। इसने बच्चों की लाश को कैलिफोर्निया के वुडलैंड से लगभग 130 किलोमीटर की दूरी पर जाकर एक सिंचाई ढलान में डुबा दिया। पॉल पेरेज ने बच्चों की लाश को डुबाने से पहले इसे तौला भी था और ये सारी बातें उसने पकड़े जाने के बाद खुद कबूली। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ये सामने आया कि इन सभी 5 बच्चों की मौत ब्लंट फोर्स ट्रॉमा की वजह से हुई है। सिर पर वार करने से न सिर्फ बच्चों की खोपड़ी में दरार आ गई बल्कि मरने से पहले कई फ्रैक्चर भी हुए। इन बच्चों की तकलीफ यहीं नहीं खत्म हुई, हथौड़े से उस एक वार ने उन मासूमों की पसलियों तक को चकनाचूर कर दिया था। 57 साल के पॉल पेरेज ने 1992 से 2001 के बीच 9 साल की अवधि में इन वारदातों को अंजाम दिया। ये बात तब सामने आई जब 29 मार्च 2007 के दिन वुडलैंड के पास एक मछुआरे को नहर में 3 महीने के बच्चे की बुरी तरह से सड़ी हुई लाश के टुकड़े मिले, जिसे बाद में पेरेज के बेटे के रूप में पहचाना गया। पॉल पेरेज को पहली बार यौन अपराध करने के मामले में 1990 में जेल भेजा गया और 2 साल की सजा सुनाई गई। इसके बाद ये जेल से छूट गया, लेकिन 27 जनवरी 2020 को फिर अपने ही बच्चों के कत्ल के इल्जाम में इसे गिरफ्तार किया गया। फिलहाल इस मामले में इन्वेस्टिगेशन जारी है और अगर पेरेज अपने बच्चों के कत्ल का दोषी पाया जाता है तो उसे आजीवन कारावास का सामना करना पड़ सकता है। ब्यूरो रिपोर्ट, क्राइम तक।